अब गाइस मार्केट में ये बकेट सीट कवर्स का भी काफ़ी ज़्यादा फैशन चल रहा है। वो मार्केट में आपकी जो ओरिजिनल सीट्स होती हैं उसकी यहाँ से पूरी पूरी थ्रेड निकालने के बाद आपकी जो ये ऊपर वाले कवर्स हैं इनको अंदर टकिंग कर देते हैं, जिसके बाद आपकी जो सीट्स की ओरिजिनलिटी है वो पूरी की पूरी ख़त्म हो जाती है। बट गाइस मेरे अकॉर्डिंग आपको ये करवाने की कोई भी नीड नहीं है। आप नॉर्मली अपना जो सीट कवर है वो इसके ऊपर चढ़वाएं। आप अगर आपसे कोई भी मार्केट में कहता है कि सर आप इसे बकेट करवा लीजिए, इसके बाद आपका कंफर्ट बढ़ जाएगा, तो मेरे अकॉर्डिंग आपको ऐसी किसी भी बात में उनकी नहीं आना चाहिए। बाकी गाइज ये मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक कर दे। मेरे चैनल पर दिए गए और भी वीडियोस आपको अच्छी लग रही हो तो प्लीज़ चैनल को भी आप सब्सक्राइब कर सकते हैं। थैंक यू।